चालू करो। रुको। इंजन साइड हमिंग नॉइज। बंद करो गाड़ी, बंद करो गाड़ी, चालू करो। ठीक है, बंद करो, बंद कर दो। क्या चालू है वीडियो? इसका बेल्ट उतार के चेक करेंगे ना, अभी मालूम पड़ेगा, आवाज़ जाएगा तो। समझे? या बेल्ट बदली करना पड़ेगा? नहीं नहीं, ए? बेल्ट बदली करने से आवाज़ नहीं जाएगा, अभी मालूम पड़ेगा कि आवाज़ आ रहा है कि नहीं। चालू करो। बेल्ट उतार दिया है ना, तो अभी कैसा है मालूम पड़ेगा बेरिंग का ही है क्या। ये देखो आवाज़ चले गया। रेस करो, रेस करो गाड़ी। नहीं आ रहा है ना, बेल्ट उतार दिया अभी तो वही ना। अभी कैसा बेल्ट लगा हुआ रहता है तो सब पुल्ली रोटेट होता है। तो इसमें से कौन सा तो भी एक बेरिंग है, अभी चेक करता हूँ। बंद कर दो गाड़ी। ये टेशनर है, ये भी आवाज़ कर रहा है, ये भी आवाज़ कर रहा है। इसका ही आवाज़ है, इसका कम है मगर ये देखो जब ये स्पीड में घूमेगा तो और आवाज़ करेगा। नीचे वाला भी देख लेता हूँ। अल्टरनेटर ओके है, वाटर पंप भी ओके है।